हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल हेल्थ में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे ब्रोमहेक्सिन टैबलेट। यह टैबलेट हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी होती है और कैसे साइड इफेक्ट होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज इस सारी जानकारी इस वीडियो हम देने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके दोस्तों। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड क्या होता है और इसका उपयोग कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, देखो दोस्तों, ब्रोमी में बलगम मौजूद होने पर खांसी को ठीक करता है। इस प्रकार ये कार्य करती है। यानी ब्रोमहेक्सिन एक शक्तिशाली म्यूकोलाइटिक और म्यूकोकिनेटिक है जो ब्रोमकीयल के स्त्राव को पतला करने में सक्षम है। यह एल्कोलाइड वॉशिंग अथोड़ा वासिका पौधे की संश्लेषण होता है, तो इस प्रकार ये कार्य करती है। यानी ये खांसी को ठीक करने में इसका उपयोग करते हैं। बलगम की जो खांसी होती है उसको ठीक करने में इस टेबलेट का उपयोग हम करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं इस टेबलेट को कैसे लेना है और कब लेना है। जी हाँ दोस्तों, इस टेबलेट को आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। एक तो सुबह ले सकते हैं, एक दिन में ले सकते हैं और एक रात में ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। तो दोस्तों इस टेबलेट को लेने से कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्टी होना, मतली होना, शरीर पर छोटे छोटे लाल दाने होना। ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। अगर ऐसी कोई भी समस्या है तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाकर उनसे मिल सकते हैं दोस्तों। और ये दवा आपको डॉक्टर की सलाह से लेना है, बिना सलाह से दवाई न ले। आपको आसानी से हर मेडिकल स्टोर पर दवा मिल जाएगी। मार्केट में आपको 45 रुपये में ये दवा मिल जाती है। इसकी 10 गोली आती है जो एक डिब्बी में पैकेट में आती है दोस्तों। तो दोस्तों आपको हमारी बताई हुई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइए, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।